ଆମେ କେମିତି କମ୍ପାଇଲେସନ୍, କାଲି ଯେଉଁ ପ୍ରୋଗ୍ରାମ୍ କଲେ ଏଇଟା କମ୍ପାଇଲେସନ୍ କେମିତି ଆସିବ? ଏ ପ୍ରୋଗ୍ରାମ୍ଟା ଆମେ କରିଥିଲେ ତ ହ୍ୱାଟ୍ ଇଜ୍ କମ୍ପାଇଲେସନ୍? କମ୍ପାଇଲେସନ୍ ଇଜ୍ ଦ ପ୍ରୋସେସ୍ ଅଫ୍ କନ୍ଭର୍ଟିଂ ସୋର୍ସ କୋଡ୍ ଇଣ୍ଟୁ ଦ ଅବଜେକ୍ଟ କୋଡ୍। ମାନେ ଆମର ଏଇ ଯେଉଁ ପ୍ରୋଗ୍ରାମିଂ ଯେଉଁ ଅଛି, ସୋର୍ସ କୋଡ୍ଟାକୁ ଜିରୋ ଆଉ ୱାନ୍ ଫର୍ମାଟ୍ରେ କନ୍ଭର୍ଟ କରିବ। ଦ ସି କମ୍ପାଇଲେସନ୍ ପ୍ରୋସେସ୍ କନ୍ଭର୍ଟ ଦ ସୋର୍ସ କୋଡ୍ ଟେକେନ୍ ଆଜ୍ ଇନ୍ପୁଟ୍ ଆଣ୍ଡ ଅବଜେକ୍ଟ କୋଡ୍ ଅର୍ ମେସିନ୍ କୋଡ୍। ଓକେ, ଆମେ ସି ପ୍ରୋଗ୍ରାମ୍ରେ ଇଟ୍ ଇଜ୍ ଏ ପ୍ରୋସେସ୍ ଅଫ୍ କନ୍ଭର୍ଟିଂ ସୋର୍ସ କୋଡ୍ ଇଣ୍ଟୁ ଦ ଅବଜେକ୍ଟ କୋଡ୍। ମାନେ ଆଜ୍ କମ୍ପ୍ୟୁଟର ଓନ୍ଲି ଅଣ୍ଡରଷ୍ଟାଣ୍ଡ ଦ ଜିରୋ ଆଉ ୱାନ୍ ଫର୍ମାଟ୍, ଦେନ୍ କମ୍ପ୍ୟୁଟର ଡଜେଣ୍ଟ ଅଣ୍ଡରଷ୍ଟାଣ୍ଡ ୟୋର୍ ପ୍ରୋଗ୍ରାମିଂ ଲାଙ୍ଗୁଏଜ୍। କମ୍ପ୍ୟୁଟର ପ୍ରୋଗ୍ରାମିଂ ଲାଙ୍ଗୁଏଜ୍ଟାକୁ ବୁଝିପାରିବ ନାହିଁ, ତେଣୁ ଆମେ ୟୁଜ୍ କରୁଛେ କ'ଣ ନା କମ୍ପାଇଲର। ତ କମ୍ପାଇଲର ଥ୍ରୋରେ ଆମେ ପ୍ରୋଗ୍ରାମିଂ ଲାଙ୍ଗୁଏଜ୍ଟାକୁ ମସିନ୍ ଲାଙ୍ଗୁଏଜ୍ରେ କନ୍ଭର୍ଟ କରୁଛେ। ଦ ସି କମ୍ପାଇଲେସନ୍ ପ୍ରୋସେସ୍ କନ୍ଭର୍ଟ ଦ ସୋର୍ସ କୋଡ୍ ଆଜ୍ ଇନ୍ପୁଟ୍, ସୋର୍ସ କୋଡ୍ଟାକୁ ଆଜ୍ ଏ ଇନ୍ପୁଟ୍ ହିସାବରେ ନିଏ, ତାପରେ ସେ ମେସିନ୍ କୋଡ଼୍ରେ କନ୍ଭର୍ଟ କରେ। ଏଇ ଯେଉଁ କମ୍ପାଇଲେସନ୍ ପ୍ରୋସେସ୍ରେ ଆମର ଚାରିଟା ଷ୍ଟେପ୍ ଦେଇକି ଗତି କରିଥାଏ। କ'ଣ କ'ଣ ଥାଏ ନା, ଗୋଟେ ଥାଏ ପ୍ରି ପ୍ରୋସେସିଂ, ଗୋଟେ ଥାଏ କ'ଣ ନା କମ୍ପାଇଲିଂ, ଆଉ ଗୋଟେ ଥିବ ଆସେମ୍ବଲିଂ, ଆଉ ଗୋଟେ ଥିବ ଲିଙ୍କିଂ। ପ୍ରଥମେ ଆମର ରହିବ ସି କମ୍ପାଇଲେସନ୍ ପ୍ରୋସେସ୍ରେ କନ୍ଭର୍ଟ ଦ ସୋର୍ସ କୋଡ୍, ଆମ ସୋର୍ସ କୋଡ୍ଟାକୁ କନ୍ଭର୍ଟ କରିବ। ଫାଷ୍ଟ ରହିବ ଆସେମ୍ବଲିଂ, ଆମେ ତାକୁ ଆସେମ୍ବଲ୍ କରିବା ବା ଏକାଠି କରି ଫାଷ୍ଟ ଆମେ ପ୍ରି ପ୍ରୋସେସିଂ କରିବା। ମାନେ ଯେମିତି ଆମେ କୌଣସି ଭଜା କରିବା କିମ୍ବା ଡାଲମା କରିବା, ଯେତେବେଳେ ଆମେ ପରିବାଟାକୁ କାଟୁଛେ, ପ୍ରଥମେ ଧୋଉଛେ କାଟୁଛେ, ମାନେ ତାକୁ ପ୍ରି ପ୍ରୋସେସିଂ କରୁଛେ। ତାପରେ ଆମେ କ'ଣ କରୁଛେ ନା ତାକୁ କମ୍ପାଇଲିଂ କରୁଛେ ବା ଟ୍ରାନ୍ସଲେଟିଂ କରିବା। କମ୍ପାଇଲିଂକୁ କୁହାଯିବ ଟ୍ରାନ୍ସଲେଟିଂ। ଟ୍ରାନ୍ସଲେସନ୍ ହେଇଗଲା, ଟ୍ରାନ୍ସଲେସନ୍ ହେଇକି ଗୋଟେ ମିଡିଲ୍ ଫର୍ମାଟ୍ରେ କନ୍ଭର୍ଟ ହେଇଗଲା। ତାପରେ ତାକୁ ଆମେ ଆସେମ୍ବଲ୍ କରିବା, ଏକାଠି କରିବା। ତାପରେ ଆମେ ତାକୁ ଲିଙ୍କିଂ କରିବା। ତ ପ୍ରି ପ୍ରୋସେସର୍ ଟେକ୍ସ ଦ ସୋର୍ସ କୋଡ୍ ଆଜ୍ ଇନ୍ପୁଟ୍, ପ୍ରି ପ୍ରୋସେସର୍ଟା ସୋର୍ସ କୋଡ୍ଟାକୁ ଇନ୍ପୁଟ୍ ହିସାବରେ ନେବ ଆଜ୍ ଅ ପ୍ରି ପ୍ରୋସେସିଂ, କମ୍ପାଇଲିଂ, ଆସେମ୍ବଲିଂ ଆଣ୍ଡ ଲିଙ୍କିଂ। ପ୍ରି ପ୍ରୋସେସର୍ ଟେକ୍ସ ଦ ସୋର୍ସ କୋଡ୍ ଆଜ୍ ଇନ୍ପୁଟ୍, ଇଟ୍ ରିମୁଭ୍ ଦ କମେଣ୍ଟ, କମେଣ୍ଟ ଲାଇନ୍ ଯେଉଁଟାକି ଆମେ ୟୁଜ୍ କରୁଥିଲେ ସ୍ଲାସ୍ ଷ୍ଟାର୍ ଷ୍ଟାର୍ ସ୍ଲାସ୍, ଏଇଟା ହେଲା କମେଣ୍ଟ ଲାଇନ୍, ଏଇଟା କୁହାଗଲା କମେଣ୍ଟ ଲାଇନ୍। ଏଇ କମେଣ୍ଟ ଲାଇନ୍କୁ ସିଏ ରିମୁଭ୍ କରିବ, ଯେତେବେଳେ କମ୍ପାଇଲେସନ୍ ହେବ କମେଣ୍ଟ ଲାଇନ୍କୁ ରିମୁଭ୍ କରିବ, କାରଣ ଆମର କମେଣ୍ଟ ଲାଇନ୍ କିଛି ଆବଶ୍ୟକତା ନାହିଁ। ଦ ପ୍ରି ପ୍ରୋସେସର୍ ଟେକ୍ସ ଦ ସୋର୍ସ କୋଡ୍ ଆଜ୍ ଇନ୍ପୁଟ୍, ରିମୁଭ୍ ଦ କମେଣ୍ଟ ଫ୍ରମ୍ ଦ ସୋର୍ସ କୋଡ୍। ଦ ପ୍ରି ପ୍ରୋସେସର୍ ଟେକ୍ସ ଦ ପ୍ରି ପ୍ରୋସେସର୍ ଡିରେକ୍ଟିଭ୍ ଆଣ୍ଡ ଇଣ୍ଟରପ୍ରେଟ୍ସ, ଇଣ୍ଟରପ୍ରେଟ୍ସ ମାନେ କନ୍ଭର୍ଟ କରିବ। ଫର୍ ଏକ୍ଜାମ୍ପଲ୍ ଇଫ୍ stdio.s ଦ ଡିରେକ୍ଟିଭ୍ ଇଜ୍ ଆଜ୍ ଆଭେଲେବୁଲ୍ ଇନ୍ ଦ ପ୍ରୋଗ୍ରାମ୍, ଦେନ୍ ଦ ପ୍ରି ପ୍ରୋସେସର୍ ଇଣ୍ଟରପ୍ରେଟ୍ସ ଦ ଡିରେକ୍ଟିଭ୍, ରିପ୍ଲେସ୍ ଦ ଡିରେକ୍ଟିଭ୍ ୱିଥ୍ ଦ କଣ୍ଟେଣ୍ଟ stdio.h। ତାର ଆମର କଣ୍ଟେଣ୍ଟଟାକୁ ସେ ଚେଞ୍ଜ କରିବ stdio.h-ରେ। ଦେଖ, ଏଇଟା ହେଲା କମ୍ପାଇଲେସନ୍ ପ୍ରୋସେସ୍। ପ୍ରଥମେ ରହିଲା ସୋର୍ସ କୋଡ୍, ତାପରେ ରହିଲା ଆମର ଏକ୍ଜିକ୍ୟୁଟେବୁଲ୍ କୋଡ୍। ମାନେ ଆମେ ପ୍ରଥମେ ଯେଉଁ ପ୍ରୋଗ୍ରାମ୍ଟା ଲେଖୁଛେ ସେଇଟା ହେଲା ସୋର୍ସ କୋଡ୍। ତାପରେ ଆମେ ପ୍ରି ପ୍ରୋସେସର୍ ବା କନ୍ଭର୍ଟ କରିବା ପାଇଁ କିଛି ପ୍ରି ପ୍ରୋସେସର୍ ଡିରେକ୍ଟିଭ୍ ୟୁଜ୍ କଲେ। ତାପରେ ଆମେ ତାକୁ କମ୍ପାଇଲ୍ କଲେ, କମ୍ପାଇଲେସନ୍ କଲା ପରେ ତାକୁ ଆସେମ୍ବଲ୍ କରିବା। ଆସେମ୍ବଲ୍ ଯେତେବେଳେ କରାହେବ ସେଠି ଅବଜେକ୍ଟ କୋଡ୍ ୟୁଜ୍ ହେବ। ତାପରେ ଆମେ ୟୁଜ୍ କରିବା ଏକ୍ଜିକ୍ୟୁଟେବୁଲ୍ କୋଡ୍। ଏଇଟା ହେଲା ଆମର କମ୍ପାଇଲେସନ୍ ପ୍ରୋସେସ୍। ପ୍ରି ପ୍ରୋସେସର୍ର କାମ କ'ଣ? ପ୍ରି ପ୍ରୋସେସର୍ ଡିରେକ୍ଟିଭ୍ ଗିଭ୍ ଦ ଇନ୍ଷ୍ଟ୍ରକ୍ସନ୍ ଟୁ ଦ କମ୍ପାଇଲର୍
टू प्री प्रोसेस द इनफॉरमेशन बिफोर एक्चुअल कंपाइलेशन स्टार्ट आमर एक्चुअल कंपाइलेशन स्टार्ट हवा पूर्व आमर जहाँ जहाँ रिक्वायरमेंट सब दरकार से गैदर कर ऑल प्री प्रोसेसर डायरेक्टिव बिगिन विथ हाश सिंबल तो जहाँ भी प्री प्रोसेसर डायरेक्टिव थी एटा स्टार्ट हवा हाश सिंबल रु एंड ओनली व्हाइट स्पेस कैरेक्टर मे अपीयर बिफोर द प्री प्रोसेसर एंड प्री प्रोसेसर डायरेक्टिव आर नॉट स्टेटमेंट तो फास्ट जो लाइन टा आम लिखुचे प्रोग्राम रे हास इनक्लूड एसटीडीआईओ डॉट एज ताको कहा जीव हेडर फाइल और प्री प्रोसेसर डायरेक्टिव बुझी हला दीपा अमृत संगीता बुझी पाइल यस सर दि जन अच्छा आलोक अमृत सर आलोक नहीं मक्लाच ओके तापर बाबा गॉड्स ओके तापर होची कंपाइलर कंपाइलर रा काम होची द कोड व्हिच इज एक्सपेंडेड बाय द प्री प्रोसेसर इज पास्ड टू द कंपाइलर ओके देन ऑल प्री प्रोसेसर डायरेक्टिव बिगिन्स विथ हाश सिंबल तापर एटा रहला कंपाइलर कंपाइलर काम कोन रहइबो ना जोटा कि हमरा ट्रांसलेटिंग करइबो प्रोग्रामिंग लैंग्वेज टा को मशीन लैंग्वेज रे कन्वर्ट करिया पई आमे यूज करिबा कंपाइलर द कोड व्हिच इज एक्सपेंडेड बाय द प्री प्रोसेसर इज पास्ड टू द कंपाइलर कन्वर्ट दिस कोड इनटू द असेंबल कोड माने कंपाइलर कोन करइबो ना आमर प्रोग्रामिंग लैंग्वेज को असेंबल कोड रे कन्वर्ट करिबो असेंबल माने कोन हुए ना आमे जेतबे प्रोग्राम टा को रन करिबा आमे विंडो ऑपरेटिंग सिस्टम रे रन करि परिबा लिनक्स ऑपरेटिंग सिस्टम रे रन करि परिबा उबंटु ऑपरेटिंग सिस्टम रे रन करि परिबा तो गोटे पर्टिकुलर ऑपरेटिंग सिस्टम रे रन करिबा पई हेले ताकु सेई फॉर्मेट रे कन्वर्ट करिया को पड़िथाय ताकु असेंबल करिया को पड़िथाय माने जेमते कि कहि जेमते कहिबा आमे जेते बेले चा दबा तो नॉर्मली जेते बेले गेस्ट आछन आमे गोटे भलो फ्लोरोसेंट चाइना मेड ग्लास रे आमे दउचे जो कप रे दउचे घरे आमे नॉर्मली ग्लास किबा छोटो ग्लास किबा जेतर दुकान ने पिउचे माने काचो ग्लास रे आमे पी दउचे तो देखो टी गोटे जिंस एटा सबुथरे आमे जे कोनोसी पात्र रे चाहिबा ताको देखे देई पारिबा तो ये जिनसटा को कह ना माने असेंबल सेमती जिनसटा हूँ कौन ना चाकू आम जेकोसी वे सर्व कर कंपाइलर कन्वर्ट दिस कोड इनटू द असेंबली कोड और वी कैन से दैट द सी कंपाइलर कन्वर्ट प्री प्रोसेस कोड इनटू द असेंबल कोड प्री प्रोसेसिंग कोड टाक असेंबल कोड रे कन्वर्ट कर यहाँ हूँ कंपाइलर काम देन असेंबलर रा काम कौन असेंबलर माने जे असेंबली करियो बा एकाठी करियो द असेंबली कोड इज कन्वर्टेड इनटू द ऑब्जेक्ट कोड बाय एन असेंबलर द नेम ऑफ द ऑब्जेक्ट फाइल जनरेट बाय असेंबलर इज द सेम एज सोर्स फाइल नेम असेंबलर रो जो फाइल नाटा आमर प्रोग्राम रो फाइल नेम सहित समान हो किंतु जेते बेले प्रोग्राम फाइल टा आमे रन करिबा प्रोग्राम फाइल नाटा आम स्टोर करिबा डॉट सी रे असेंबलर जो फाइल नाटा अच्छी यहाँ डॉट ओ रे स्टोर हम डॉट ओ रे यहाँ स्टोर हम असेंबलर फाइल नेम टा तापर होची लिंकर लिंकर रा काम होची इट इज मेनली ऑल द प्रोग्राम रिटन इन सी यूज द लाइब्रेरी फंक्शन दिस लाइब्रेरी फंक्शन आर प्री कंपाइल्ड एंड द ऑब्जेक्ट कोड ऑफ दिस लाइब्रेरी स्टोर विद द डॉट एलआईवी फाइल किसी प्रोग्राम अच्छे आम ताको भविष्यत पई माने स्टोर करके रखिबा बा जेतेबेले आमको दरकार पड़ो आमको आउरी से कोडटा लिखा को पड़ना से आम यूज करवा कौन ना
आमे यूज करिबा डॉट एलआईबी फाइल। एलआईबी फाइल रा काम होउछि कोन ना किछि कोड अछि ताको आमे बार बार दरकार पड़े ताको आमे बार बार लेखिबा को पड़े आमे सेवला फाइल को बार बार न लेखि कि ताको गोटे डॉट एलआईबी फाइल रे स्टोर कर दबा। द मेन वर्किंग ऑफ द लिंकर इज टू कंबाइन द ऑब्जेक्ट कोड ऑफ द लाइब्रेरी फाइल विथ द ऑब्जेक्ट कोड ऑफ आवर प्रोग्राम। Sometimes the situation arises when our program refers to a function defined in other file. Then linker plays a very important role in this. It links the object code of this file to our program. Therefore, we conclude that the job of linker is to link the object code to our program. Amo code ko object code sahita link kariba hochi ara kama. नेक्स्ट होउछि कोन द नेम ऑफ द एग्जीक्यूटेबल फाइल आज द सेम आज सोर्स फाइल। एग्जीक्यूटेबल फाइल माने कोन हमर सब प्रोसेसिंग हे गला आ गोटे एग्जीक्यूटेबल फाइल हबो से फाइलटा होउछि हमर आउटपुट। प्रोग्रामटा कंपाइलेशन हे सला परे गोटे से ईएक्सई फाइल क्रिएट करे। से ईएक्सई फाइल को नेकि हमें जे कोनोसी जगह रे रन कले हमर काम करियो। से ईएक्सई फाइलटा होउछि आम कही पार इट इज जस्ट लाइक ए सॉफ्टवेयर। तो जो सेक्टर चाहिए आम देखो सी कम कर बुझेगा यहाँ देख यहाँ हूँ सी प्रोग्रामिंग स्ट्रक्चर केमती आम रन हो। प्रथम आम फाइल टाक स्टोर करवा हेलो डॉट सी रे हेलो डॉट सी रे हमें स्टोर करिबा। तापर एठी गोटे प्री प्रोसेसर रहइबो हेडर फाइल रहइबो। ए हेडर फाइल ताको कन्वर्ट करिबो हेलो डॉट आई फाइल रे आकु कहिबा एक्सपैंडेड कोड। एई एक्सपैंडेड कोड बा एई एक्सपैंडेड कोड रे कोन हबो प्रथमे मु फाइल लेखले हेलो डॉट सी से फाइल ताको रन करिया पई जो सब एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन दरकार से एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन को से लोड करिबो। के लोड करिबो प्री प्रोसेसर लोड कला। लोड कला परे देन मोर कंपाइलिंग स्टार्ट हम। कंपाइलेशन परे से असेंबली कोड रे कन्वर्ट हम। असेंबली कोड माने से एबे सेग्रीगेशन करिवो जे विंडो ऑपरेटिंग सिस्टम रे को आउटपुट देखेबो लिनक्स रे केमिति आउटपुट देखेबो उबंटू ऑपरेटिंग सिस्टम रे को आउटपुट देखेबो से सब इन्फॉर्मेशन टा को गैदर करिवो। गैदर कला परे से कन्वर्ट करिवो विंडो पई गोटे आउटपुट यूनिक्स पाई गोटे उबंटू पाई गोटे तो समस्त गोटे गोटे आउटपुट से कन्वर्ट कला। तापर कौन करिवो ना से ईएक्सई फाइल कन्वर्ट करिवो बा एग्जीक्यूटेबल फाइल कन्वर्ट करिवो। जी एबे से एग्जीक्यूटेबल फाइल को रन करिवो से आराम से तार आउटपुट देखी परिवो। बुझी पाइल ए प्रोसेस फ्लोटा ना किसी डाउट अच्छे जदि अगेन बुझेबार अच्छे मतलब कह। संगीता बुझी पाइल सर सर अपन आउ धरे टी बुझन अपन अधर अधर रही जाउथिला तो मु अपन छी। एबे देखो एठी फास्ट जते बेले आमे प्रोग्राम टा रन करिबा फास्ट आमे जते बेले सी प्रोग्राम लेखिबा ताको आमे स्टोर करिबा हेलो डॉट सी फाइल रे। अच्छा एटा मु एग्जाम तापरे ये कोन करिवो ना जते बेले आमे कंपाइलेशन स्टार्ट करिबा से ताको हेलो डॉट आई रे कन्वर्ट करिवो। हेलो डॉट आई माने कोन एक्सपैंडेड कोड आ अर्थ होउची कोन जदि माने से प्रोग्राम टा को रन करिबा पई जो प्री रिक्विजाइट जिंस दरकार बा जहा जहा दरकार रन करिया पई से सब एकाठी हबो। से एकाठी हेला परे से कन्वर्ट हबो हेलो डॉट आई फाइल रे। तापर से कंपाइलेशन हबो। कंपाइलेशन हेला परे से असेंबल कोड रे कन्वर्ट हबो। असेंबल कोड माने होउची से सर्च करिवो जे मु कंपाइलेशन हेला परे से गोटे मिडिल फॉर्मेट रे कन्वर्ट हबो। जेमती कि मोदी कोन कले ना यूनाइटेड नेशन रे भाषण देले से कादरे भाषण देले ना आमर हिंदी रे भाषण देले किंतु रशियन लोक सेठी अछंती आउ सेठी अछंती यूरोप रा बहुत लोक अछंती इटाली रा बहुत लोक अछंती तो समस्ते त
तो हिंदी लैंग्वेज बुझी परिवे नहीं तेणु सेठी कौन हम ना आम कोडटा कन्वर्ट हो रे ना आसम्बुल फाइल कन्वर्ट होके आम गोटे इंग्लीश से कन्वर्ट होगा ओके यहाँ हिंदी में कहला हेलो डॉट सी आसम्बुल कोड से सब ग्रामर फ्रामर एकाठी कर तापर ताको से कन्वर्ट करदेला इंग्लीश कोड्रे एबे एठी आसम्बुल कौन कर ऑब्जेक्ट कोड्रे कन्वर्ट कर ऑब्जेक्ट कोड्रे कौन कन्वर्ट कर ना इंग्लीश रे हेगला जहाँ को रशियन लैंग्वेज दरकार से रशियन रे कन्वर्ट कला जहाँ को फ्रेंच दरकार से फ्रेंच रे कन्वर्ट कला जहाँ को उर्दू रे दरकार ताको उर्दू रे कन्वर्ट कला कन्वर्ट करके से स्टोर कला हेलो डॉट ओबीजे रे स्टोर कला ओके सो कन्वर्ट हो सारापर हेलो डॉट ओबीजे रे स्टोर हेला तापरे से जो हेलो ऑब्जेक्टा आमर ईएक्सई फाइल कन्वर्ट होगा ईएक्सई फाइल टा कौन जो फाइल टाटा आम आज अ सॉफ्टवेयर हिसाब से कम कर दीपा तो यहाँ प्रोसेस फ्लो अच्छा एबे देख ए सी प्रोग्रामिंग रे आम यूज करवा कौन ना प्रिंट एफ एंड स्कैन एफ यूज करिवा तो प्रिंट एफ एंड स्कैन एफ रो काम कौन प्रिंट एफ एंड स्कैन एफ आर द फंक्शन आर यूज फॉर इनपुट एंड आउटपुट इन सी लैंग्वेज रे इनपुट एंड आउटपुट पई आमे प्रिंट एफ एंड स्कैन एफ यूज करिवा प्रिंट एफ फंक्शन इज यूज फॉर आउटपुट इट प्रिंट द गिवन स्टेटमेंट टू द कंसोल scanf function is used for output it read the input data from console printf and scanf function are used for input mane jo jinsa ame display kariba ko chahuche screen re sethi pai ame use kariba printf scanf ro kaam kon na ame jaha input douche taku nei ki gote variable le store kariba pai ame use kariba scanf अर्थ है कौन ना आम यूज करवा परसेंटाइल डी परसेंटाइल एफ आगे पढ़वा तो स्कानेफ्र सिंपल अर्थ तुम्हें जानवे जमती कि आम लॉजिक बिल्डिंग रे पढ़ी एक्सेप्ट स्टेटमेंट एटी स्कानेफ्र काम होती जोटा कि आम जो इनपुट देले से इनपुट टाक से एक्सेप्ट कला आई वेरिएबल स्टोर कर यहाँ हूँ स्कानेफ्र काम प्रिंटेफ्र काम है कौन सी जिनस को डिस्प्ले करिवार अच्छी आम प्रिंटेफ यूज कर बुझेगा अज्ञा सर सर मो नेट प्रॉब्लम थिला तो मो जॉइन करि पर नथिले अच्छा संगीता बुझी पाइलो यस सर अच्छा ए जो प्रिंटे पान स्कैन बेदीटा कोडी अछि ए प्रिंटे पाउ स्कैन पछि कोडी ना हेडर फाइल अछि ओके एटा हमरा हेडर फाइल अछि को हेडर फाइल अछि ना stdio.h भितर अछि stdio.h भितर हमरा हेडर फाइल टा अछि then comes to the variable okay.
variable is what? Now variable is a memory location which is used to store the value. कौनसी जिनसा store करीब आपको यह ले आमों को टे location दरकार तो variable टा हो जी सेम दे. तो it is a memory location which is used to store a value and that value changes throughout the program execution. So variable, you can say it is a way of representation of memory allocation. Jenti ki college aao school ko tame jaucho jo seat re aji basucho kimba suppose ame koi pariba bus re jetara ame jauche aji jo seat ta amko milichi ta mane nu je se seat ta amko sabu bele milibo. ए सीटा सब चेंजेस हुए तो वेरिएबल इज जस्ट लाइक दैट इट इज ए नेम ऑफ मेमोरी लोकेशन व्हिच इज यूज्ड टू स्टोर द वैल्यू एंड दैट वैल्यू कैन चेंज इट इज द वे टू रिप्रेजेंट द मेमोरी लोकेशन थ्रू द सिंबल सो दैट इट इज इजीली आइडेंटिफाइड. सो रूल्स फॉर डिफाइनिंग वेरिएबल एटा जेंति आमे सुडो कोड रे पढ़ीथिले वेरिएबल रो प्रोग्राम रे आमे तरह डिफाइन करिबा एठी भी सेम रूल आमको अप्लाई करिया पड़िबो. ए वेरिएबल कैन हैव अल्फाबेट वेरिएबल टा जेतेबेले लेखिबा स्टार्ट करिबा एटा अल्फाबेट रे हवा दरकार डिजिट रहिबो अंडरस्कोर भी रहिबो किंतु डिजिट टा स्टार्टिंग हबो ने जितेबाला आम भेरिएबल ना टा लिखा इट मस्ट बी स्टार्टिंग विथ ए लेटर इट सु नॉट बी स्टार्टिंग विथ एनी डिजिट और एनी अंडरस्कोर. नो व्हाइट स्पेस इज अलाउड विद इन द वेरिएबल नेम. वेरिएबल जितेबाला डिफाइन करिबा कौन सी व्हाइट स्पेस रहिबो नाही अर्थ हैला So when I define a variable like student space name, so I cannot define as student space name. माने दीटा variable भीतर हमें space रखी परिवा नहीं. जदि हमको space दरकार अच्छी ताले मु लिखे भी कौन student underscore name इटा define हो. Variable should not be start with any number. I cannot give as 9 age. Ame pachare lekhi pariba age 9 emdi koi ki lekhi pariba kintu it should not be start with any kind of number. Kono se number ru ye start hei pariba nahi. There is you cannot start with any symbol. Mu konosi symbol lo start kari paribe nahi.
आर द रेट नेम एमती किसी लिखी पारि जदि मते कौन से सिंबल रु स्टार्ट करिवर अछि त केवल गोटे सिंबल हैला नेम अंडरस्कोर तो अंडरस्कोर यूज करी कि मु वैल्यू गुडा को स्टोर करि परिबे बुझेला हमरे यस सर दीपा संगीता नलता यस सर यस सर बुझेला यस सर जितना हमें वेरिएबल टा डिफाइन करिवा इट मस्ट नॉट बी ए कीवर्ड कौनसी कीवर्ड ही न थी वो जैसे कि काली हमें पढ़ते ले void main सपोज मु एमती डिफाइन करी परी भी नहीं void लिखी परी भी नहीं वेरिएबल नाटा void होगा नहीं वेरिएबल नाटा प्रिंट टेप एंड स्कैन होगा नहीं जो वर्ड गुड़ा को अगरो सी प्रोग्रामिंग रे डिफाइन करा जाए ची से वर्ड गुड़ाक आम वेरिएबल नेम रे डिफाइन करी परिवा नहीं सर एटा आउथरे बुझेबे टिके कोडा वेरिएबल डा आई कैन से हां वेरिएबल नेम शुड नॉट बी स्टार्ट विथ एनी सर एटा बुझी हला सर तापरे जो कहले नी कल्ली कहिथिले जो वॉइड टा ता जगह रे यूज पर जो कहथिले ए लास्ट रे जेला बेले हमें वेरिएबल नाटा कोनोसी कीवर्ड रो जेंति के पब्लिक देई परिबा नाही इंक्लूड दे परिवा नहीं एसटीडीआईओ दे परिवा नहीं जो नेम गुड़ा को सी प्रोग्राम लाइब्रेरी रे ऑलरेडी दिया जाय छि आगरो से नेम गुड़ा को दे होवन बुझियला आई गेस सर तो डेटा टाइप वेरिएबल माने कोन गोटे लोकेशन हे गला से लोकेशन ने मो को टाइप रो डाटा रखी माने मो पकरे गोटे पानी बोतल अछ ता माने मो ता भितरे लिक्विड आइटम जेंति तेल रखी परिबे पानी रखी परिबे तो डाटा टाइप डिफाइन द टाइप ऑफ डाटा दैट विल स्टोर इन द वेरिएबल माने को टाइप रा वैल्यू मु स्टोर करबी सर हमर डाटा टाइप रे डिफाइन करिया पडिबो इट इज यूज्ड टू स्टोर द टाइप ऑफ डाटा दैट विल स्टोर इन ए वेरिएबल इट इज ए इंटीजर फ्लोटिंग और कैरेक्टर डाटा टाइप इंटीजर हे परिबो फ्लोटिंग हे परिबो और कैरेक्टर टाइप हे परिबो डाटा टाइप्स ता कोन बेसिक डाटा टाइप लाइक आईएनटी क्यार फ्लोट डबल डिराइव डाटा टाइप तो डाटा टाइप टा केते प्रकार अछि गोटे बेसिक डाटा टाइप अछि आईएनटी बेसिक रे कोन जीव ना आईएनटी जीव क्यार जीव फ्लोट जीव डबल जीव डिराइव डाटा टाइप माने तांकर कोनोसी निजर अवस्थिति नाही किंतु से माने अन्य डाटा टाइप थारो इट्राइव हे के अछंदे तो डिराइव डाटा टाइप आरए पॉइंटर स्ट्रक्चर एंड यूनियन एनुमरेशन डाटा टाइप लाइक इनम वॉइड डाटा टाइप
हमें यूज करते हैं void वाले, तो दीज आर द डिफरेंट डाटा टाइप्स वी आर यूजिंग। अच्छा बेसिक डाटा टाइप को आसीबा, इट इज यूज्ड टू स्टोर द टाइप ऑफ डाटा दैट विल स्टोर इन ए वेरिएबल। बेसिक डाटा टाइप रे हमर आसीबो कोन ना क्यार, सॉर्ट, आईएनटी, सॉर्ट आईएनटी। तो क्यार माने कोन मु गोटे गोटे करी बुझौछि। फॉर स्टोरिंग ए कैरेक्टर डाटा क्यार इज यूज। क्यार सपोज एन ए तले मु गोटाए लेटर एठी स्टोर करि परिबि मन रखा। क्यारेक्टर इज यूज टू स्टोर द क्यारेक्टर डाटा। जब मुझे यूज करी क्यार एन ए ए, जदि मुझे गोटे वार्ड टा स्टोर करने को चाहूँगी फोर, ताले मुझे चार्टा लेटर स्टोर करी पर डबल कोटे एक्सक्यूज मी ए बी सी डी एटि मु चारटा लेटर स्टोर करि परिबु। जदि मु फोर डिफाइन करूछि नेक्स्ट होउछि कोन, जदि मु एठी देली क्यार एन ए साइज देबी थ्री एंड मु जदि ए बी सी डी एमती करी स्टोर करूची तारे मते एरर शो करियो। नेक्स्ट मु यूज करी फॉर स्टोरिंग द न्यूमेरिक वैल्यू आईएनटी, आईएनटी ए इज इक्वल टू फाइव। मैंने मुझे इंटीजर वैल्यू स्टोर कर पारी आईएनटी ए। आईएनटी रा भी डिफरेंट प्रकार अच्छी, जमती कि आईएनटी रा गोटे फॉर्म अच्छी सॉर्ट, लॉन्ग आईएनटी एडी जमती अच्छी। एडी सॉर्ट अच्छी आईएनटी, सॉर्ट आईएनटी। ओके सॉर्ट जदि हमें लिखिबा टू बाइट रो इनफॉरमेशन स्टोर हो, ओनली टू बाइट। आईएनटी हेले टू बाइट, आईएनटी हेले टू बाइट एका जिन सॉर्ट आईएनटी हेले टू बाइट। तो नॉर्मली हमें आईएनटी यूज करू छे। कैरेक्टर हेले वन बाइट, फ्लोट फ्लोट हेले फोर बाइट, डबल हेले एट बाइट, लॉन्ग डबल हेले टेन बाइट। ओके फ्लोट फ्लोट रो हेला डबल, फ्लोट टा कौन पाई यूज करा जीवो फॉर स्टोरिंग ए डेसिमल वैल्यू। बुझी पाइल? ठीक अच्छे। तो नेक्स्ट क्लास रे एटा आग को पढ़ा आउ डाटा टाइप पढ़ा, तापर आम प्रोग्रामिंग केमती इंटीजर वैल्यू केमती स्टोर करवा ये सब देखा है। ओके सर।
टाइमिंग से यही गोटे दस रे रहिबो नले 11:30 मु पचारि कि पिला पचारि कि ग्रुप रे सेयर कर गोटे दस नले 11:30 ए दिटा भितर गोटे टाइम रहिबो ओके सर यस सर